नमस्कार जय जगन्नाथ। एबे ऋतु बहुत चेंज हो शीत दिन समस्त घरे पिला छोट पिला थे छोट पिला को तो टिके पाग चेंज है माने ताको ठंडा जर काश सब बेले लगी रही एमती एबे होउची पिलांकु टिके ठंडा जर है माने काश निहाती होउची आ काश एते जोरे हो छोट पिला को कफ सिरप दवाई तो डॉक्टर मना कर एंटीबायोटिक खाई केते दिन से माने खाइबे किंतु काश कफ छाड़ू नहीं। तेणु आज चलतु घरोई उपाय रे केमती टिके छोट पिला को आमे तार ठंडा काशरू बहुत दिन जमी रही काश को केमती मुक्ति करवा से उपाय रे छोट पिला गोटे घर बनैबा औषध आ पीएबा देखिए 2-3 थर पीला पर जो जेते दिन रू काश रही से काश सबू भल हो उपाय रे थरे बनी के पिला को खुआंतु देखिए आउ मेडिसिन दबा को पड़ो ना कफ सिरप दबा को पड़ो ना आउ छोट पिला को डॉक्टर पाखक बार बार दीवा को पड़वा नहीं काश पाई और राति रे से माने आराम से सोइबे। एबे तो डॉक्टर पाखे गला मात्रे से माने कौन करचोंदी नेबुलाइजर ही दे दउचोंदी पिला को सब बेले नेबुलाइजर दबा ही ठीक नुहे। तेणु घरोई उपाय रे टिके आमे पिला को केमिति ठीक करवा टिके चेष्टा करवा। उपायटी भल लगिले मो चैनल टी को लाइक शेयर और सब्सक्राइब निहाती कर। ए पत्रटी होउची बासंग पत्र बासंग गछ सब आडे हेइथिबो एमती गछर पत्र देखी आनिबे बासंग पत्र मु 3टा ये पत्र नहीं ताकू भल भाव धोईदबा आ गोटे छोट पनिकी नबा ताकू निआरे भल भाव गरम करवा से पनिकी ऊपर आमे पत्र गुड़ी को टिके सेकीदबा ताकू भल भाव सेकीला तार पत्रटी बहुत पिता लगे तो सेकीदेले टिके तार पितालिया अंशटी टिके कमी जाए आउ तार औषधीय गुणटी बाहर को आसी थाए। भल भाव सेकीगला आमे ताको भल भाव जो थे आपण रसटी बाहर करें से रस को बाहर करवा रस को बाहर कलापर यहाँ छोट पिला पीवा कौन बहुत पिता लगे से टे हनी मिसई दबा हनी मिसई छोट पिला को पीएबा कि यही उपाय रे पत्र आनी 3-4 थर पीयंतु देखिए पिलांकर बहुत कफ बहुत जल्दी भल हो भल लगी लाइक शेयर और सब्सक्राइब निहाती करेंगे। जय जगन्नाथ। एमिति उपाय रे थरे बनै कि दियंतु देखिए पिलांकर बहुत दिन कफ ही भल हो भल लगी लाइक शेयर और सब्सक्राइब निहाती करेंगे। जय जगन्नाथ।